दोस्तों, क्या आप एक ऐसा स्पीकर ढूंढ रहे हो जो शानदार साउंड क्वालिटी, दमदार बैटरी और प्रीमियम डिज़ाइन के साथ साथ जो आपकी जेब पर भी भारी न पड़े? अगर आप एक ऐसा प्रोडक्ट, ऐसा ब्लूटूथ स्पीकर ढूंढ रहे हो तो आपकी तलाश आज से ख़त्म होती है, क्योंकि मैं आपके लिए लेकर आया हूँ एक ऐसा ब्लूटूथ स्पीकर जो कि इंडिया का नंबर 1 ब्लूटूथ स्पीकर है, मीवी रोम 2। तो चलिए इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं, इसके एक एक फीचर्स को देखते हैं। जैसे मैं आपको इसका एक आधा फीचर बता देता हूँ। ये वाटरप्रूफ भी होने वाला है और ये इसका जो प्ले टाइम है वो 24 घंटे है। 2000 mAh की इसमें बैटरी है और ये फुल्ली मेड इन इंडिया है। और इसी के साथ साथ अगर आप दो प्रोडक्ट यहाँ पर 2 स्पीकर खरीदते हो तो उनको एक साथ कनेक्ट कर सकते हो। इसी के साथ साथ इसमें सीरी और गूगल का एक्सेस है। तो चलिए इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं, इसको देखते हैं, इसका डिज़ाइन देखते हैं, इसकी साउंड क्वालिटी देखते हैं, इसी के साथ साथ इसका प्ले टाइम देखते हैं और इसका वाटरप्रूफ टेस्ट करते हैं। तो बने रहे वीडियो में और वीडियो को लाइक कर देना अगर आपको वीडियो पसंद आए तो चलिए मिलते हैं वीडियो में। सो गाइज़, आप देख सकते हो काफ़ी ज़्यादा छोटा सा इसका बॉक्स है। पहले ये बड़ा बॉक्स आता था लेकिन अब छोटा बॉक्स आने लगा है। और आप देख सकते हो यहाँ पर लिखा हुआ है रोम 2 ब्लूटूथ स्पीकर। तो चलिए इसके अंदर से हम, यहाँ पर एक सील लगी हुई है, इसको निकालते हैं। तो मैंने फ्रेंड्स रेड कलर का मंगाया है। इसी के साथ साथ ये हमारा ब्लूटूथ स्पीकर रहा और इसी के साथ साथ अभी देखते हैं कि इसके साथ क्या क्या मिलते हैं, क्या क्या मिलता है इसके साथ। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हो ये हमारा ब्लूटूथ रेड कलर में स्पीकर रहा। ये इसके साथ AUX केबल मिलती है एक, और एक ये काफ़ी छोटी सी हाथ के साइज़ की यहाँ पर एक इसकी टाइप B की केबल मिलती है इसको चार्ज करने के लिए। और ये थोड़े बहुत इनवॉइस मिलते हैं, आप देख सकते हो। वारंटी के लिए यहाँ पर ये मिलता है और ये इनवॉइस है। तो इनको हम साइड में रखते हैं और ये केबल भी साइड में रखते हैं। अब हम देखते हैं ब्लूटूथ स्पीकर को। वाओ, कितना चमक रहा है गाइज, आप देख सकते हो। रेड रेड, वाओ गाइज, क्या चमक रहा है। तो सबसे पहले आप देख सकते हो यहाँ पर ये रेड कलर में कितना ज़्यादा अच्छे से चमक रहा है। मतलब देखने में तो प्रीमियम डिज़ाइन लग रहा है बिल्कुल। और इसी के साथ साथ आप देख सकते हो इसमें एक स्टैंड दिया हुआ है, एक रबड़ का स्टैंड है ये। इससे आप इसको कैरी कर सकते हो ईजीली, आप देख सकते हो। वाह यार, कितना गजब लग रहा है। इसी के साथ साथ ये इसके ऊपर एक जाली लगी हुई है मेटल की, यहाँ पर ये इसको प्रोटेक्ट करती है क्योंकि ये वाटरप्रूफ है। इसके अंदर भी एक जाली है। और इसी के साथ साथ आप देख सकते हो इसमें पीछे लिखा हुआ है मीवी, यहाँ पर ये देख सकते हो आप, मीवी लिखा हुआ है। तो ओवरऑल इसका जो आउटफिट डिज़ाइन है वो काफ़ी ज़्यादा बेहतर है और ये काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। मतलब इतनी जल्दी से टूटने वाला नहीं है। और धूल मिट्टी पानी कहीं पे भी इसको घेर दो, इसका कुछ नहीं बिगड़ता। ये बिल्कुल फुल्ली प्रोटेक्ट है। आप देख सकते हो इसकी जो मजबूती है वो काफ़ी ज़्यादा है। और इसी के साथ साथ आप देख सकते हो ये प्रोडक्ट मुझको काफ़ी ज़्यादा पसंद आ रहा है। और चलिए अब जब हम इसको स्टार्ट करते हैं, क्योंकि मुझे इसको साउंड क्वालिटी जो है इसकी वो चेक करनी है। इसमें यहाँ पर आप देख सकते हो 3-4 बटन दिए हुए हैं, 4 बटन दिए हुए हैं। ये ऑन ऑफ का है, यहाँ से इसको हम पॉज कर सकते हैं। और यहाँ पर वॉल्यूम कम करने का है और ये ज़्यादा करने का है। इसी के साथ साथ यहाँ पर एक आप देख सकते हो, यहाँ पर जैक पॉइंट दिया हुआ है एक रबड़ के साथ, क्योंकि ये वाटरप्रूफ है इसलिए यहाँ पर आप इसको बंद कर सकते हो। इसी के साथ आपको ऐसे नाखून से इसको खोल लेना है। आप देख सकते हो यहाँ पर AUX केबल और यहाँ पर चार्जिंग पोर्ट मिल जाता है, यहाँ से आप इसको चार्ज कर सकते हो। तो ये तो काफ़ी इसके मेन पार्ट रहे। तो चलिए अब हम इसके साउंड क्वालिटी को चेक करते हैं। इसको ऑन करते हैं फट देसी, जल्दी से इसको ऑन करते हैं। आप देख सकते हो ये ऑन हो चुका है। इसकी जो ब्लूटूथ है वो पेयरिंग के लिए यहाँ पर स्टार्ट हो चुकी है। तो चलिए मैं इसको एक बार कनेक्ट करता हूँ और उसकी साउंड क्वालिटी को है जो वो आपको चेक करवा देता हूँ।